यो व्हाट्सअप गाइज़, वेलकम टू फोनली। और आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे इस खिलौने की जिसका नाम है ट्राइपॉड 3110। खिलौने का नाम सुनकर बच्चे खुश हो गए होंगे, लेकिन ये बच्चों का खिलौना नहीं, ये है यूट्यूब और टिकटॉक पर वीडियोस बनाने वालों का खिलौना। तो बिना किसी देरी के चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो पैकेजिंग इसकी इतनी खास नहीं है। मैंने इसको अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था और जो मुझे इसकी जिस प्राइस में मिला वो है 270 रुपीज़ में मेरे को ये ट्राइपॉड मिला और फ्री डिलीवरी थी इस पर। और ये गुजरात से आया था और यहाँ पे देख सकते हैं आप, लिखा हुआ है ट्राइपॉड 3110 मेड इन चाइना। तो जल्दी से हम इसको अनबॉक्स करते हैं। तो अनबॉक्सिंग के बाद ये रहा हमारे पास बॉक्स भी काफ़ी घटिया सा है। और यहाँ पे दिए हुए हैं स्पेसिफिकेशंस जैसे कि 3-वे हेड, बिल्ट इन लेवल, 4 सेक्शन एल्यूमिनियम लेग्स, क्विक लीवर लॉक। लिखा तो एल्यूमिनियम है पर ये प्लास्टिक है। और वहाँ पे दी हुई थी हाइट्स, कितनी हाइट्स तक ये हो सकता है स्टैंड। और यहाँ पे भी सेम वही स्पेसिफिकेशंस दिए हुए हैं। तो देखते हैं डब्बे के अंदर हमें क्या मिलता है। डब्बे के अंदर हमें सबसे पहले मिलता है हमें ये अपना ट्राइपॉड। तो बहुत ही सिंपल सा ये ट्राइपॉड है, दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और साथ में हमें इसके ये पता नहीं वाइट सा क्या मिला है। दिखने में तो ये OTG सा लग रहा है, पर OTG पता नहीं ये कैसे है, बाद में हम इसको चेक करेंगे, ये टेडी सी पेन वाला OTG को। और ये दूसरी चीज़ भी पता नहीं हमें क्या मिली है। और ये है तीसरा मोबाइल का माउंट, जिसको हम माउंट करके अपने फ़ोन को इस पे लगा सकते हैं। और ये रहा हमारे पास ट्राइपॉड, बहुत ही सिंपल और अच्छा सा दिखने वाला ये ट्राइपॉड। और इसको आप ऐसे खड़े कर सकते हैं और यहाँ पे मिल जाता है हमें बहुत सारे फंक्शंस, जैसे कि हम इसको ऊपर नीचे साइड दाएं बाएं कर सकते हैं। और ये देखिए ऊपर नीचे करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन, एक वो डंडा सा मिल जाता है। और बहुत ही सिंपल सा ये ट्राइपॉड है। ये देखिए जो इसकी बॉडी है वो बाहर से तो एल्यूमिनियम लिखी हुई है पर ये प्लास्टिक बिल्ट है। और ये देखिए ये रहा। और इसको आप घुमा के आप इसे स्टैंड कर सकते हैं।